सोर थ्रोट एंड ड्राई कफ यानी गले में दर्द और सूखी खांसी, ये दोनों ऐसे सिम्टम्स हैं जो बेसिकली यूआरटीआई की वजह से या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन की वजह से होते हैं। पर अगर आप इन दोनों सिम्टम्स के लिए दवाइयाँ खा रहे हैं कुछ हफ्तों से लेकर कुछ महीनों तक और उसके बाद भी आपको इन दोनों सिम्टम्स में इम्प्रूवमेंट इतना ज़्यादा महसूस नहीं हो रहा, तो समझ लीजिए हो सकता है GERD या रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस की वजह से यह दोनों प्रॉब्लम्स आपकी परसिस्टेंट हो रही हों। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर चक्षु, स्वागत है मेरे चैनल पर। और जैसा कि आप जानते हैं मैं हेल्थ एजुकेशन वीडियोस बनाता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि किस तरह से GERD यानी रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस URTI के सिम्टम्स को परसिस्टेंटली आगे बढ़ाकर रख सकता है, काफ़ी दिनों तक ये सिम्टम्स रह सकते हैं और कौन कौन से सिम्टम्स इन दोनों के अलावा पेशेंट्स को महसूस होते हैं, कौन से लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस करने से आपको इम्प्रूवमेंट आ सकता है और किस तरह दवाइयों से इन पेशेंट्स को हम लोग ट्रीटमेंट देते हैं। तो चलिए इस वीडियो में सबसे पहले आपको समझाते हैं कि किस तरह से GERD जब URTI के सिम्टम्स के संग कंबाइन करता है तो क्यों ये सिम्टम्स काफ़ी दिनों तक परसिस्टेंट रहते हैं और इनकी सिवियरिटी भी ज़्यादा हो सकती है। समझिए, GERD का मतलब हुआ गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिसऑर्डर, यानी जब हमारे स्टमक के कंटेंट्स यानी फूड प्लस एसिड हमारे फूड पाइप के अंदर बैकफ्लो करेगा तो उसकी वजह से जो सिम्टम्स आएंगे दैट इज GERD। अब URTI का मतलब हुआ अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से जब हमारे गले में दर्द होने लग जाएगा, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा और गले में सोरनेस आने लग जाएगी, खाना गटकने में दिक्कत होने लग जाएगी, उसके साथ में हमें जुकाम हो सकता है, छींकें आ सकती हैं, हमारे कान में दर्द हो सकता है। तो ये सारे सिम्टम्स कौन से हुए? URTI के हुए। अब मेरे पास एक पेशेंट आया जिसे था URTI। उसने कहा जी मेरे को जुकाम हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, अभी ठंडा पानी पी लिया जिसकी वजह से दिक्कत हुई, और उस पेशेंट को GERD की परेशानी पहले से थी। तो अब ऐसे में क्या होगा कि दोनों के सिम्टम्स उसके कंबाइन हो सकते हैं, जिसकी वजह से मैं तो ट्रीटमेंट करूंगा URTI का और पेशेंट ने मेरे को नहीं बताया या मैं उससे नहीं पूछ पाया जल्दबाजी में कि भाई तुम्हें GERD के सिम्टम्स तो नहीं है। तो ऐसे में जब मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ URTI का, लगातार दवाई भी URTI की दे रहा हूँ, पर फिर भी पेशेंट को आराम नहीं आएगा। अब देखिए, ऐसे केसेस में एक चीज़ बहुत ध्यान से समझने वाली है कि मिस डायग्नोसिस अक्सर होगी और ये किसी के भी एंड से हो सकती है, डॉक्टर के एंड से भी हो सकती है, पेशेंट के एंड से भी हो सकती है, क्योंकि इसे परसीव करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। शुरुआत में तो पेशेंट हमेशा URTI के सिम्टम्स ही बताता है और URTI की कंप्लेंट्स ही लेकर आता है, पर जब ये टाइम पीरियड थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है तो पेशेंट पैनिक हो जाता है और कभी कभार डॉक्टर्स भी थोड़े से परेशान हो जाते हैं कि सही दवा देने के बाद भी पेशेंट को उतना इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा है जितना उसे आना चाहिए। जो ये टाइम पीरियड होता है ये लगभग 3 दिन से लेकर 21 दिन का टाइम पीरियड होता है URTI का, जिसमें पेशेंट लगातार दवाई खाएगा और उसे इम्प्रूवमेंट आने लग जाएगा। लेकिन दिक्कत तब होती है जब ये टाइम पीरियड 15 डेज टू 21 डेज चलता है, यानी शुरू में मरीज़ ने लगभग 15 दिन दवा खाई, उसे URTI में इम्प्रूवमेंट आना चाहिए था, डॉक्टर को भी इससे सेटिस्फाइड थे कि भाई पेशेंट को इम्प्रूवमेंट आएगा, लेकिन 15 दिन हो गए हैं, पेशेंट को इम्प्रूवमेंट नहीं आया है। अब यहाँ पर पेशेंट खुद भी परेशान होता है, हो सकता है पेशेंट सेकंड ओपिनियन ले, तो वो जब दूसरे डॉक्टर के पास जाएगा तो हो सकता है दवाइयाँ चेंज हो जाएं, फिर से URTI का ट्रीटमेंट शुरू हो जाए, लेकिन हायर डोज में शुरू हो। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि URTI के सिम्टम्स का ही हम ट्रीटमेंट करते जा रहे हैं, लेकिन URTI ही इम्प्रूव नहीं हो रहा है। इसके बाद क्या हुआ कि अगर आप सेम डॉक्टर के पास थे तो 15 डेज़ के बाद हो सकता है डॉक्टर री इन्वेस्टिगेट कराए और साथ में हम कुछ और इन्वेस्टिगेशंस भी कराएं, जैसे हो सकता है हम आपका LFT कराएं, हो सकता है ज़रूरत पड़ेगी तो चेस्ट एक्सरे बेरियम मील के साथ में कराएं, तो उसकी वजह से क्लियर हो सकता है कि आपको GERD हो रहा है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि पेशेंट को गैस्ट्राइटिस के सिम्टम्स सिवियरिटी में बढ़ जाते हैं, उसके बाद जब पेशेंट ये सिम्टम्स रिवील करता है तो 100% क्लियर हो जाता है कि यहाँ पर GERD प्लस URTI दोनों के सिम्टम्स कोइंसाइड कर रहे हैं, जिसकी वजह से पेशेंट को परेशानी हो रही है। एक और बात जो समझने वाली है वो ये है, अगर आप मॉडर्न मेडिसिन का ट्रीटमेंट ले रहे हैं स्पेशली URTI के लिए, तो वहाँ पर जो नॉर्मल ट्रीटमेंट है दैट इज़ एंटीबायोटिक्स, और अगर इनफैक्ट आपको गले में दर्द ज़्यादा होता है तो इफ़ रिक्वायर्ड एनाल्जेसिक्स। तो ऐसे केसेस में जब आप एनाल्जेसिक और एंटीबायोटिक ले रहे हैं और आपको GERD भी है,
तो इन दोनों दवाइयों के एक्शन की वजह से आपका GERD एलिवेट हो सकता है, उसके सिम्टम्स बढ़ सकते हैं, एग्रेवेट हो सकते हैं, जिसकी वजह से इन दोनों दवाइयों के एक्शन होने के बावजूद पेशेंट को इम्प्रूवमेंट URTI के सिम्टम्स में नहीं आएगा। तो हो सकता है आप इन बातों से अब आपको क्लियर हो गया हो कि ये कितनी कंफ्यूजिंग स्टेट होती है एक ऐसे पेशेंट को जिसमें URTI हो रहा हो, साथ में उसे GERD भी हो। और इसीलिए ऐसे केसेस को हम लोग विद एक्सपीरियंस धीरे धीरे कॉशियसली समझ जाते हैं और फिर ट्रीटमेंट करना ऐसे केसेस में आसान हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है, इसे समझाने के लिए सबसे पहले मैं बात करूंगा सोर थ्रोट की। अब देखिए, समझिए, सोर थ्रोट का मतलब है गले में दर्द, गले में दुखन, खाना गटकने में दिक्कत, पानी पीने में दिक्कत, और गर्म पानी पीने के बाद या गरारे करने के बाद इसमें इम्प्रूवमेंट आ जाएगा। लेकिन GERD की वजह से क्या होगा, गैस्ट्रिक प्रेशर बार बार बनेगा, HCl बार बार ऊपर को आएगा। अब क्योंकि हमारा जो बक्कल कैविटी है वो ईश्वर ने इस तरह बनाई है कि वो एपिग्लॉटिस तक तो सिंगल कैविटी है और उसके बाद विंड पाइप और फूड पाइप अलग अलग हो जाते हैं, यानी ट्रैकिया और ईसोफेगस अलग अलग हो जाते हैं। इसी की वजह से जब हमारा गैस्ट्रिक प्रेशर ऊपर आता है तो ये एपिग्लॉटिस के ऊपर का जितना पूरा एरिया है ये गैस की वजह से इरिटेट होता है और इसकी वजह से इन्फ्लेम होता है। अब जब हम पेशेंट को एग्जामिन करते हैं तो इन्फ्लेमेशन का मतलब हुआ सूजन। अब ये सूजन तो सोर थ्रोट में भी या URTI के इन्फेक्शन में भी वैसी ही सूजन होगी फेरिंग्स की जैसे कि रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस में, क्योंकि इरिटेशन दोनों केस में हो रहा है। वहाँ पर इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है, यहाँ पर एसिड रिफ्लक्स की वजह से हो रहा है। और इन्फ्लेमेशन का मतलब हो गया सूजन, तो दिखने में एक जैसी है, पर अगर पेशेंट नहीं बताएगा तो क्या होगा, हमें पता ही नहीं चलेगा। डॉक्टर परसीव मुश्किल से कर पाते हैं कि भाई ये किस वजह से हो रहा है। और सिम्टम्स कैसे आएंगे ये समझिए, पेशेंट कहेगा मेरे को सबसे पहले होर्सनेस हो रही है, गले में इस तरह की आवाज़ करेगा, खाना गटकने में दिक्कत है, दर्द हो रहा है गले के अंदर, पानी पीने में भी दिक्कत है। इसके अलावा पेशेंट को महसूस होता है यहाँ पर मेरा खाना रखा हुआ है, या फिर कुछ अटकन सी महसूस होती है, या स्प्लिंटर लाइक सेंसेशन या चुभन जैसी महसूस होती है, जिसे हम बोलते हैं ग्लोबस हिस्टेरिकस। ठीक है, तो ये जितनी से सिम्टम्स आ रहे हैं ये आ रहे हैं सोर थ्रोट प्लस GERD के, जिसकी वजह से मरीज को ये समझ में नहीं आ रहा और डॉक्टर को पेशेंट बता नहीं पा रहा कि उसे रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस है, या डॉक्टर परसीव नहीं कर पा रहा। तो इतने कन्फ्यूजन की वजह से जो ट्रीटमेंट होता है मरीज का सोर थ्रोट का वो सक्सेसफुल नहीं हो पाता है, और काफ़ी समय के बाद हम इसे डायग्नोज कर पाते हैं कि भैया ये सोर थ्रोट तुम्हारा GERD की वजह से है। अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर ड्राई कफ के बारे में, तो इसे भी समझ लीजिए। हो क्या रहा है कि जो हमारा एपिग्लॉटिस है, यहाँ पर ये तो कॉमन फूड पाइप था ऊपर बक्कल कैविटी से लेके एपिग्लॉटिस तक। अब जो हमारे वोकल कॉर्ड्स थे ये यहाँ पर आते हैं एडम्स एप्पल के पास। तो जो वोकल कॉर्ड्स होते हैं, अगर गैस्ट्रिक प्रेशर की वजह से वहाँ पर इरोजन होने लग जाएगा या इन्फ्लेमेशन होने लग जाएगा तो आपको हमेशा अटकन अटकन सी महसूस होगी, आपको खराश भी होगी, आपको दर्द भी होगा, और जो इरिटेशन होगी उस इरिटेशन की वजह से होगी आपको ड्राई कफ। अब ये खांसी कैसी होती है इसे समझिए। ये जो इंटेंसिटी है, इस इंटेंसिटी की वजह से जो पेशेंट होता है वो परेशान होने लग जाता है कि मुझे इतनी ज़्यादा खांसी आ रही है। अब इसका एक प्रिडोमिनेंट साइन है कि खाना खाने के बाद पेशेंट को खांसी बहुत ज़्यादा आती है, और कभी कभी बहुत समय तक जब आप खाना नहीं खाते या खाली पेट रहते हैं तो भी खांसी बहुत ज़्यादा आती है। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े पहन लेते हैं चेस्ट के आसपास के तो उसकी वजह से भी आपको गैस्ट्रिक कफ हो सकता है, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरह से खांसी आ सकती है। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली स्पाइसी खाना खा लेते हैं तो भी गैस्ट्रिक प्रेशर की वजह से आपको खांसी आ सकती है। तो आपको शायद मुझे लगता है समझ में आ गया होगा कि ये GERD की वजह से हमारे गैस्ट्रिक जो सिम्टम्स हैं उसकी वजह से हमारे रेस्पिरेटरी सिम्टम्स एलिवेट हो जाते हैं। इसी वजह से मैं बोल रहा था कि सोर थ्रोट और ड्राई कफ ये दोनों सिम्टम्स GERD की वजह से परसिस्टेंटली लंबे चलते हैं। अब हम यहाँ पे बता देते हैं आपको कि आपको ऐसे केसेस में लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस क्या करने चाहिए जिससे कि इन दोनों तरीके में आपको आराम आने लग जाए। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर GERD का पूरा परहेज़ करना है, यानी हमें जो अपना खाने के टाइमिंग्स हैं उन्हें इम्प्रूव करना है। हमें ब्रेकफास्ट टाइम पर लेना है, हमें लंच टाइम पर लेना है, और हमें डिनर खाना खाने और सोने के जो बीच का समय है वो कम से कम 2 घंटे का रहना चाहिए। तो इसका मतलब समझ लीजिए लगभग 7:30 से 8 बजे तक अपना डिनर कर लेना है। जब आप 7:30 से 8 बजे तक डिनर कर लेंगे तो आपका ब्रेकफास्ट लगभग सुबह 8 बजे तक हो जाना चाहिए।
इसके अलावा आपको फ्रूट्स और आपको सैलड्स के ऊपर फोकस करना है। आपको जो अपनी फूड आइटम्स हैं उनको कॉशियसली चूज़ करना है, यानी बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाना है, बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं खाना है, बहुत ज़्यादा फ्राइड फूड नहीं लेना है। इसके अलावा आपको प्रोसेस्ड फूड नहीं लेने हैं, जो पैकेज फूड्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं लेने हैं। आपको अगर एलर्जी की शिकायत रहती है तो उसकी वजह से भी आपको दोनों तरह के सिम्टम्स प्रोड्यूस हो सकते हैं, यानी आपको गैस्ट्राइटिस भी हो सकती है और आपको यूआरटीआई के सिम्टम्स भी आ सकते हैं। तो इसलिए समझिए, अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है तो उसे पहचानें और उस चीज़ को बिल्कुल ना खाएं। तो इस तरह के जब आप थोड़े से प्रिकॉशंस रखेंगे तो आपको इम्प्रूवमेंट आएगा। इसके अलावा जो दूसरे तरह के प्रिकॉशंस हैं उन्हें भी समझिए कि आपको पानी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करना है, कि पानी आपको घंटे के हिसाब से पीना है ताकि आपको गले में ड्राइनेस ना रहे। अगर आपको ड्राइनेस फिर भी महसूस होती है तो ऐसे में पेशेंट को थोड़ा सा शहद ज़रूर लेना चाहिए। अगर आप एंटासिड बहुत ज़्यादा लेते हैं तो उसे अवॉइड करिए, क्योंकि ज़्यादा एंटासिड लेने की वजह से भी आपको गले में ड्राइनेस हो सकती है। आपको जो बाकी मेडिसिन हैं, स्पेशली जो पेन किलर्स हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं लेने चाहिए, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि यूआरटीआई के इन्फेक्शन में जब पेशेंट एंटीबायोटिक खाकर आता है तो एंटीबायोटिक्स का एक असर है कि वो गैस्ट्राइटिस प्रोड्यूस करते हैं और गैस्ट्राइटिस की वजह से भी पेशेंट को सिमिलर सिम्टम्स वापस से आने लग जाते हैं और वो एंटीबायोटिक्स अक्सर पेशेंट को इसी वजह से परेशान ज़्यादा करती हैं। तो समझ लीजिए, कॉशियसली मेडिसिन को चूज़ करिए। अगर मिस डायग्नोसिस हो रही है तो डॉक्टर से फिर से बात करिए, एक सेकेंड ओपिनियन भी लीजिए ताकि आप प्रॉपरली डायग्नोसिस पर आ पाएँ। तो इस तरह से ये सारे प्रिकॉशंस लेने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इसके अलावा आपको एक्सरसाइज, वॉक और अपने सेडेंटरी लाइफस्टाइल से थोड़ा सा दूर रहना है। आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीना है ताकि ये सिम्टम्स आपको बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस ना हो। तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर ट्रीटमेंट के बारे में। अब देखिए, ट्रीटमेंट पर क्या चीज़ फोकस करनी है ये समझिए। जब हमारे पास इस तरह के पेशेंट्स आते हैं तो अक्सर मिस डायग्नोसिस होती है, जैसा मैं पहले भी बता चुका। अब ये मिस डायग्नोसिस किसी से भी हो सकती है, ये मेरे से भी हो सकती है, किसी भी और डॉक्टर से हो सकती है, क्योंकि इनिशियली तो पेशेंट बता रहा है सिम्टम्स ऑफ यूआरटीआई, पर अगर वो पेशेंट पुराना है या वो रेगुलरली दिखाता है तो मेरे को उसकी हिस्ट्री पता होती है कि भाई इस पेशेंट को जीईआरडी की दिक्कतें भी हैं जिसके मैंने ट्रीटमेंट पहले किया है या ऐसे दवाइयाँ दी हैं, या फिर अगर पेशेंट के जो पुराने प्रिस्क्रिप्शंस हैं तो उससे भी हमें पता चल जाता है कि भाई ये पेशेंट जीईआरडी का पेशेंट है। तो ऐसे में दवाइयों का सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कॉशियसली ज़रूरी हो जाता है कि भाई हमें इस पेशेंट को एक ऐसी सेट ऑफ मेडिसिन देनी है जो कि उसके यूआरटीआई प्लस उसके जीईआरडी दोनों के ऊपर फोकस हो। दूसरी बात, यहाँ पर ये देखना ज़रूरी है कि सिवियरिटी किसकी ज़्यादा है। यहाँ पर सिवियरिटी जीईआरडी की ज़्यादा है या सिवियरिटी यूआरटीआई की ज़्यादा है, उसी के हिसाब से हमें मेडिसिन के सिलेक्शन पर फोकस करना होता है। अब देखिए, मॉडर्न मेडिसिन में तो मुझे शायद नहीं पता, और मेरे हिसाब से ऐसी कोई मेडिसिन नहीं है जो कि दोनों सिम्टम्स के ऊपर एक साथ फोकस कर सके, यानी एक ऐसी दवा जो यूआरटीआई में भी दी जा सके और आपके जीईआरडी में भी दी जा सके। लेकिन होम्योपैथी में इस तरह की मेडिसिन मौजूद हैं जो कि दोनों चीज़ों के ऊपर इक्वली फोकस कर सकती हैं, और दोनों में जिसकी सिवियरिटी ज़्यादा है उसके हिसाब से भी मेडिसिन का सिलेक्शन पॉसिबल हो सकता है। तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि गलती किसी से भी हो सकती है, एज ए डॉक्टर मुझसे भी हो सकती है और एज अ पेशेंट आपसे भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर मिस डायग्नोसिस होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब बात कर लेते हैं दवाइयों की। तो देखिए, होम्योपैथी में बहुत सारी दवाइयाँ मौजूद हैं जो कि इस तरह के केसेस के ऊपर स्पेशली फोकस्ड होती हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा वो दवाइयाँ जो कि मैं अपने पेशेंट्स को रेगुलरली देता हूँ, और अक्सर ये दवाइयाँ सेलेक्ट होती हैं एज़ पर द सिम्टम्स, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूँ होम्योपैथी में पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट पर ही हमेशा फोकस करना चाहिए, थेराप्यूटिक पर नहीं। यानी बीमारी के ऊपर दवाइयों का फोकस ना करें, मरीज़ के सिम्टम्स के ऊपर दवाइयों का फोकस करेंगे तो हमेशा इम्प्रूवमेंट जल्दी आएगा और दवा भी कम खानी पड़ेगी। तो कौन सी दवाइयाँ हैं जो मैं देता हूँ उन्हें समझिए। नंबर 1 इज़ एंटियम क्रूड, नंबर 2 इज़ आर्सेनिक एल्बम, नंबर 3 इज़ कार्बोवेज, नंबर 4 इज़ नाइट्रम सल्फ, नंबर 5 इज़ नक्सवोमेगा एंड लास्टली सल्फर। तो देखिए, ये जो सारी दवाइयाँ मैंने आपको बताई हैं, ये दवाइयाँ मैं अपने पेशेंट्स को अक्सर प्रेस्क्राइब करता हूँ और ऐसे केसेस में प्रेस्क्राइब करता हूँ। तो अगर आपको भी इस तरह के सिम्टम्स कभी आए हैं या आपके घर में कोई ऐसा पेशेंट है जिसे सोर थ्रोट या ड्राई कफ काफ़ी समय से चल रहा है,
तो इस वीडियो को अगर आपने देखा है तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से ऐसे पेशेंट्स को मैनेज करना ज़रूरी है और ट्रीटमेंट प्लान किस तरह चलना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी होगी। अगर आप इस जानकारी से संतुष्ट हैं तो इसे जनहित में शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं इसी तरह से आगे और भी वीडियोस बनाता रहूँ। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू।